नमस्कार दोस्तों, इलेक्ट्रिकल नॉलेज में आपका स्वागत है। आज हम सीखेंगे DOL स्टार्टर कंट्रोल डायग्राम बनाना। तो कंट्रोल डायग्राम के लिए हमें सिंगल फेज सप्लाई की आवश्यकता होती है, फेज और न्यूट्रल। उसके बाद हम सप्लाई को कंट्रोल करने के लिए फ्यूज या MCB का यूज कर सकते हैं। उसके बाद हमारा कनेक्शन ओवरलोड में जाता है, इसलिए हम ओवरलोड रिले का सिंबल ले रखे हैं। फिर स्टॉप पुश बटन है, फिर उसके बाद स्टार्ट पुश बटन, फिर कॉन्टेक्टर। अब हम ड्यूअल स्टार्टर की वायरिंग डायग्राम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम फेज को MCB के इनपुट में देंगे, फिर MCB के आउटपुट से OLR के इनपुट में, OLR के आउटपुट से स्टॉप पुश बटन के इनपुट में, स्टॉप पुश बटन के आउटपुट से हम स्टार्ट पुश बटन के इनपुट में सप्लाई देंगे। स्टार्ट पुश बटन के आउटपुट से हम कॉन्टेक्टर के A1 पॉइंट पे सप्लाई देंगे। अब कॉन्टेक्टर की होल्डिंग के लिए कॉन्टेक्टर के NO में एक वायर स्टार्ट पुश बटन के आउटपुट से तथा दूसरा वायर स्टार्ट पुश बटन के इनपुट से NO में कनेक्ट करेंगे। उसके बाद कॉन्टेक्टर को न्यूट्रल सप्लाई देने के लिए ब्लैक वायर से कॉन्टेक्टर के A2 में कनेक्ट करेंगे। इस प्रकार DOL डायरेक्ट ऑनलाइन स्टार्टर की वायरिंग डायग्राम कंप्लीट हुई। इससे रिलेटेड अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Thanks for watching this video.